पीली पड़ेगा मिर्चा। यहाँ पे कट रही है प्याज, वो नीचे रखा है गैस, ये रखा है चिकन। मैं डाल दूंगा चिकन मसाला। हेलो जी एवरीवन, को बैक टू द न्यू अनदर व्लॉग गाइस। आज इस व्लॉग में हम लोग बनाने वाले चिकन, वो भी ट्रक के ऊपर। हम लोग बनाने वाले चिकन ऑन इन द ट्रक। और ट्रक का माहौल कुछ ऐसा है कि हम लोग यहाँ पे खड़ा कर दिए हैं इसे बीचों बीच, और ये सब कुछ तैयारी हो रही है रोड के किनारे। जस्ट इमेजिन करो गाइस, ये पहाड़ देखते देखते बनाने का मज़ा अलग है गाइस। ये मौसम कुछ अलग ही, ये मौसम काफ़ी शानदार है, मगर ये पहाड़ भी काफ़ी शानदार है यहाँ के। और जो मज़ा आने वाला है बनाने में खस्सी मुर्गे का मीट, वो मज़ा नहीं आने वाला है कहीं और। इस सफ़र में ये चांदनी रात क्या जच रहा है, क्या फील होता है जब चांदनी रात में हम लोग कुछ बनाने जाते हैं, कुछ भी एज योर विश। हम लोगों ने यहाँ पे शुरू कर दिया तैयारी खस्सी मुर्गे के लिए। और सबसे पहले उसके लिए चाहिए होती है प्याज, जो कि प्याज हम लोग काट रहे हैं, मैं नहीं काट रहा, कोई और काट रहा है। क्योंकि मैं शेफ हूँ आज का, तो मैं काट नहीं सकता, इसलिए आराम से शांति से बैठा हूँ। अंधेरा कायम रहे। एक किल्विश याद बोल दिए। और यहाँ से काफ़ी अच्छा आ रहा हूँ, लाइटिंग पड़ रही है जितनी उतनी ज़्यादा अच्छा फेस ग्लो करना नहीं पड़ेगा, तो फिर मैं भूत बन जाऊँगा लाइक दिस गायब ऑडियंस। ये आ गया हमारा खस्सी के मुर्गे का मीट, मतलब मुर्गा है, खस्सी वैसे ही बोल रहा हूँ मैं। जा भाई, पॉलीथीन बहुत ज़्यादा मजबूत बनाई है लोगों ने। चाइनीज़ पॉलीथीन का जवाब नहीं है, इसलिए कहते हैं चाइनीज़ पॉलीथीन सबसे बेटर। कितने अच्छे अच्छे पीस है, इसमें काफ़ी कम है लगता है। इसको कर देते हैं यहाँ से थ्रो आउट। नंबर ऑफ काउंटेड पीसेस। इंस्पेक्शन में काफ़ी ज़्यादा अच्छी रेटिंग मिल सकती है, मगर नहीं मिलेगी क्योंकि उस लायक नहीं हूँ मैं। अब बनाने के बाद पता चलेगा असल में ये स्वाद कैसा देता है, अच्छा या फिर बेकार। ये तो छिला हुआ मुर्गा है, इसके ऊपर चमड़ी नहीं है। आई लाइक द स्किन, बट कोई बात नहीं, काम चला लेंगे इसे ऐसे करके। यहाँ मैं इसे अच्छे से मल मल के रगड़ रगड़ के धोऊंगा ताकि ये साफ़ हो जाए मुर्गा, नहीं तो गंदगी रह जाती है, फिर काफ़ी ज़्यादा डिलीशियस नहीं लगता है, बेकार लगता है, किचकिच किचकिच। ये क्या पत्थरी, बताओ, किडनी स्टोन उसमें भी था बेचारे में, खा मुर्गे को मार दिया। दवाई चलाते, इतना ज़्यादा वेस्ट निकल रहा है। मीट को बनाने के लिए सबसे पहला प्रोसेस होता है प्याज का। सबसे पहले गैस जलाना है, प्याज रखना है, प्याज को अच्छे से धीमी आंच पे पका लेना है। मैं इतना बकवास क्यों कर रहा हूँ जब मुझे बनाना ही है। इतना साफ धो दिया मैंने, इतना साफ तो कोई धोता नहीं होगा, खुद खाना है ना, इसलिए इतना साफ धो देते हैं हम लोग। नहीं तो फिर इतना गंदा धोते, इतना गंदा धोते, इतना धुला ना होता। चिकन लेग पीस यहाँ पे प्याज भी मैक्सिमम कट चुकी है, 2-3 पीस बचे। यहाँ पे लहसुन छिल रहा है, यहाँ पे कट रही है प्याज, वो नीचे रखा है गैस, ये रखा है चिकन, इसमें रखी प्याज लहसुन, बट बाकी चीज़ें तो आ गई है। और ये रहा गोल्डी का मीट मसाला, जो कि मटन का है। मीट मटन मस अच्छा है, समझ नहीं आता है, कभी कभी थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो जाता है इन सब चीज़ों में। यहाँ पे हमने बनाने का प्रोसेस स्टार्ट कर दिया है, तो हम सबसे पहले इसमें डालेंगे प्याज, सबसे पहले डालेंगे तेल, गैस को जला के। ये रहा हमारा चूल्हा, और इसके बाद गैस को जला दिया, थोड़ा सा तेज करने पे पानी जल्दी उड़ जाएगा। मैंने तेल डालना है थोड़ा सा। कितना बड़ा गधा लड़का है सुबह सुबह यार, इसका रिकैप भी नहीं किया इसने पूरा। अरे वो का निकालना तो याद है, सब काम अपने हाथ से ही करना पड़ता है फिर। आधे किलो में तेल इतना चल जाएगा, नहीं तो तेल ज़्यादा हो जाएगा सर, तो तकलीफ हो जाएगा लीवर को। आओ चला जा भाई, तेल गर्म होने का इंतज़ार करते हैं थोड़ा, फिर डालेंगे पहले, मेरे ख्याल से पहले तो मिर्च पड़ेगी। हाँ तो एक डाल दे, फिर ऊपर से लाल मिर्चा डाल दे। पहले पड़ेगा मिर्चा, गरम मिर्चा, आई मीन हरा मिर्चा। लाल मिर्च कहाँ गए, बहुत तीता हो जाएगा आज तो। इसके साथ गेट रेडी फॉर द शॉट। ब्लास्ट करने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं इसमें। बस ये ब्लास्ट ना करे, इसको हल्की हल्की आंच पे लगभग 2-3 मिनट तक चला के आराम से फ्राई कर लेना है।
नंबर आता है प्याज का, लहसुन बाद में डाल देंगे थोड़ा, पहले तो प्याज डालना पड़ेगा। अच्छा ठीक, उससे भी डाल देते हैं, क्या करना है, जब बना ही रहे हैं तो थोड़ा ढंग से ही क्यों ना बना लिया जाए। अब लगभग इसे मुझे चलाना है 5-10 मिनट तक, जब तक ये प्याज ना गल जाए। जब ये प्याज गल जाए तो उसमें डालना है चिकन। अभी नहीं नंबर आएगा, नंबर काफ़ी देर बाद आएगा। ना पी रही थी, मन हो रहा है। अभी नमक नहीं पड़ेगा, नमक थोड़ी देर। टमाटर कट गया, तो ये देखिए टमाटर के पीसेस भी हो गए इसमें। बस बस, अब का पूरा टमाटर काट के ले जाएंगे का अपने साथ हमारा। इधर देखिए, छोड़ दीजिए थोड़ा बहुत। आज के लिए हम शेफ बने हैं, तो आपका पूरा टमाटर वो उड़ा जाएंगे आप, लगता है आपको। भाई फ्लेम काफ़ी तेज है, तो फ्लेम थोड़ा धीरे कर देते हैं। फ्लेम हमको तो दिख नहीं रहा है, ओ फ्लेम बहुत तेज है, फ्लेम थोड़ा धीरे कर देते हैं। आराम से धीमे आंच पे भूजते हैं लगभग 10 मिनट तक। तब तक के लिए थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं हम लोग। मुझे एक चीज़ साफ साफ याद आ गई इसमें से देख के, 15 अगस्त के दिन देख के याद आता है, बट अभी मुझे देख के याद आ गया, तो मैं दिखाना चाहता हूँ ये सब चीज़ें। तिरंगे का फील आ रहा है मुझे कहीं ना कहीं, संतरी सफ़ेद हरा तीनों कलर इसमें मिक्स मिल गया, और काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रहा है ये देखने में, काफ़ी ज़्यादा लजीज लगने वाला होने वाला है बनने के बाद। गाड़ी पे चिकन बनाने का जो मज़ा है वो अलग होता है, क्योंकि लगता है हम लोग जैसे बोगी में बैठ के चिकन बना रहे हो, चिकन बेचने की तैयारी कर रहा हूँ, मगर अलग एक्सपीरियंस। अब नंबर आता है हमारे चिकन डालने का। यहाँ पे डालेंगे थोड़े थोड़े चिकन, काफ़ी प्याज थोड़े बहुत लाल हो गए, लाल में काफ़ी स्वाद चेंज हो जाता है, तो थोड़ा बहुत इन सब चीज़ों पे भी ध्यान देना पड़ता है। इसका पानी छोड़ बाहर को जाना जाए, निकलना जाए अचानक से, नहीं तो पता चलेगा बांडिया बन गया वो। और आराम से चला देंगे, चलाते चलाते एक गाना भी गा सकता हूँ मन करे तो, कोई सा भी जो अच्छा पड़े। थोड़ी देर एक बार इसे ढक दूंगा, उसके बाद फिर इसे क्या करना है, कुछ नहीं करना, आराम से इसे ढक के थोड़ा देर छोड़ देंगे। थोड़ा देर छोड़ने के बाद ये इसमें इसको रखा है इधर, हाथ जल गया 2 घंटे का लगता है, थोड़ी देर वेट करेंगे। अब इतना कुछ हो जाने के बाद मैं डाल दूंगा चिकन मसाला। लगता है कुछ गड़बड़ है काजी इसमें, खुशबू तो काफी तगड़ी वाली है इसकी। एक में काम हो जाएगा मुझे लगता है, 1.5 में चलेगा काम, 1 या 1.5 मसाले में काम चलेगा। खुशबू तो काफ़ी लजीज आ रही है, शानदार। अब इसे थोड़ी देर और पकने देंगे, तब तक 1-2 मूवी देख लो, जो मन करना है वो कर सकते हो। फिलहाल मैं तो बेटर समझूंगा। खुशबू 1 नंबर की। तो तब तक के लिए इसे कवर करके रख देते हैं। बस डिस्क्लोज द मैटर। चिकन बन के तैयार, चिकन ऑन द ट्रैक। कितना खूबसूरत महक रहा है, खुशबू आ रही है। तो फाइनली ये हो चुका तैयार। अब थाली में आने की देरी है, बस इसमें इसके ऊपर से डाल देंगे थोड़ा। आई होप ये सब बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया मुझे बनाने में, और आप लोगों को पसंद ज़रूर आएगा। थाली में आ रहा